अली भाई मात्र 100 रुपए में क्या खिलाओगे? भाई जी 100 रुपए में आपको ऐसा आइटम खिला दूंगा, बाहर आपको 500 से कम नहीं मिलेगा। सच में? जी भाई जी। क्या खिलाएंगे? भाई जी ये देखिए, ये आ गया हमारा एक कबाब, एक कबाब, दूसरा, दूसरा, तीसरा आ गया, तीसरा, ये चौथा आ गया, ये चौथा। आरिफ भैया मैं आपको ओनली 99 रुपीज में 99 रुपीज चार सीख कबाब। चार से भाई जी हमारा हरा धनिया आ गया, हरा धनिया, उसके बाद ये हमारी मलाई आ गई, ये आ गई हमारी मलाई, ये हमारा सलाद आ गया, ये आ गया सलाद, तर मसालों की चटपटी चटनी आ गई, अच्छे लेमन आ गए, लेमन, ये हमारी 2 रुमाली रोटी आ गई, 2 रुमाली रोटी, ये आ गया हमारा खानदानी मसाला, ये आ गया खानदानी मसाला, ये हमारा 99 वाला कबाब रेडी है भाई जी। हमारे लिए सबके लिए ही है भाई जी, बच्चा भी आएगा तब भी एक ही रेट है। अच्छा बता दो इसको खाने के लिए आना कहाँ पड़ेगा? जहांगीरपुरी कुशल सिनेमा चौक, अली चिकन कॉर्नर।